बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है फ्रेंड? मेरे ख्याल में सब खैर वक्फिया से होंगे। तो मैं हूं मोहम्मद शाहज़ेब, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल मोहम्मद शाहज़ेब EFI ऑटो इलेक्ट्रीशियन। हमारे पास आई हुई थी आज, हमारे पास आया हुआ था दुम्बा। तो इसका ये फॉल्ट था कि ये जो है ना पल्स छोड़ जाती है, 2-4 सेकंड स्टार्ट हो के पल्स छोड़ जाती है। तो हमने इसका कंप्यूटर ओपन किया है, खोला है। तो हमने इसका कंप्यूटर खोला है। तो कंप्यूटर खोल के आपको दिखाते हैं कि क्या सूरत हाल है इसकी। कंप्यूटर बाहर है इसका, तो बाहर से भी हमने खोली हुई थी, आप देख सकते हैं। और ये कंप्यूटर का सूरत हाल है। अब इसे वॉश करते हैं पेट्रोल की मदद से, तो फिर आपको दिखाते हैं कि मसला हल हुआ है कि नहीं हुआ हमारा। 10-15 सेकंड हो गए। ओके का